नमस्ते एवरीवन, आई एम डॉक्टर राज सातपते। आज के टाइम पे मुंबई जैसे शहर में जहां टेम्परेचर इतना ज्यादा ड्रॉप हुआ है, क्लाइमेट चेंजेस के वजह से कफ, कोल्ड, फीवर, वीकनेस के जो सिम्टम्स है बढ़ते हुए हमें दिखाई देते हैं। आज के टाइम में ये क्लाइमेट चेंजेस के वजह से हर फैमिली में एक या दो मेंबर हमें दिखाई देता है कि तबीयत खराब हुई है, और जैसे ही सिम्टम्स कुछ शुरू होते हैं पेशेंट्स डर जाते हैं। हमें याद रखना है कि ये सारी चीजें क्लाइमेटिक चेंजेस की वजह से है, इससे डरना हमें नहीं है। बिकॉज द मोमेंट यू गेट स्ट्रेस्ड यू हैव टू नो दैट योर इम्यून सिस्टम इज गोइंग डाउन। आयुर्वेद ने बहुत ही सुंदर तरीके से एक्सप्लेन किया है, चिंतनाम च अति चिंतनात् रसवाहिनी दुष्यंती, यानी चिंतनाम च अति चिंतनात्, एक्सेस ऑफ स्ट्रेस विल डिसरप्ट द रस वह स्रोतस। रस धातु क्या है? तो ये हमारे शरीर का पहला धातु है। धातु वो होते हैं जो हमारे शरीर को होल्ड करते हैं, और इस रस धातु का स्थान कहाँ है? हमारे हृदय में, यानी हमारे हार्ट में। सो स्ट्रेस नहीं लेना है, राइट एक्शन लेना है, पॉजिटिव रहना है, और हमें काम करना है इस पर्टिकुलर कंडीशन पे, ताकि पहले ही डोज में, पहले दिन में एक नेचुरली हम इससे रिकवर हो जाते हैं, हमें स्ट्रॉन्ग फील करते हैं, हमारी इम्यून सिस्टम बूस्ट होती है। उसके लिए गाइडलाइंस को हमें फॉलो करना है। उसके साथ साथ कुछ आयुर्वेदिक क्लासिकल रेमेडीज, होम रेमेडीज जो आपको पहले दिन से फायदा देते हैं। सो ये सारी चीजें जानते हैं आज इस वीडियो में। हमें पता है कि भूख कम होना, जिसे आयुर्वेद में मंदाग्नि कहा है, कफ, कोल्ड, फीवर, वीकनेस, ये कुछ इनिशियल सिम्टम्स होते हैं। कोई भी सेकेंड थॉट नहीं होना चाहिए। मोस्टली वेदर चेंजेस के वजह से हम देखते हैं, चाहे कोई सिम्टम्स हो या नहीं हो, हमें राइट एक्शन लेना काफी इंपॉर्टेंट है। तो गाइडलाइंस के लिए आई विल ऑलवेज हाईलाइट देम कि गाइडलाइन फॉलो करना ही है, जैसे कि रेगुलर फेशियल स्टीम, सोशल डिस्टेंसिंग, आयुर्वेदिक द्रव्य फॉर प्रिवेंशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अवॉइड बचा हुआ खाना जो है, जंक फूड जो है अवॉइड करना है, कंज्यूम होम फूड, फ्रेश फूड। सारे गाइडलाइन जो बताए ये काफी इंपॉर्टेंट है। पर आयुर्वेदिक क्लासिकल रेमेडी जो अष्टांग हृदय के चिकित्सा स्थान 1/15 में उसके जो बेहतरीन फायदे एक्सप्लेन किए हैं, समझते हैं आज इस वीडियो में। सो इस दवाई का नाम है षडंग पानीय। इट्स अ क्लासिकल मेडिसिन, होम रेमेडी। बहुत आसानी से आप इसे घर पे तैयार कर सकते हो। 6 इफेक्टिव द्रव्यों का ये कॉम्बिनेशन है, ऐसे द्रव्य जो काफी इजीली हमें दिखाई देते हैं, आसानी से हम फ्रेश फॉर्म उसका प्लग करके उसका सेवन कर सकते हैं। नहीं तो किसी भी आयुर्वेदिक शॉप में किसी भी ब्रांड का काफी आसानी से हमें मिल जाता है। षड अंग पानीय, 6 द्रव्यों का कॉम्बिनेशन, यानी मुस्ता, परपटक, उशीर, उड़ेच्य, चंदन और शुंठी। 6 द्रव्य इक्वल अमाउंट में हमें कलेक्ट करना है और एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करना है। अगर आप इंडिया में अभी नहीं हो तो मुस्ता नाम का द्रव्य है, जिसे नागर मोता के नाम से भी जाना जाता है। एटलीस्ट ये द्रव्य हर एक कंट्री में हमें काफी आसानी से दिख जाता है और मिल जाता है। इस द्रव्य को एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करना, और इसका अगर हम एक सिद्ध जल बनाते हैं तो 10 गुना ज्यादा फायदे होते हैं इंस्टेड ऑफ टेकिंग दी सिंगल हर्ब्स। सिद्ध जल कैसे बनाना है? तो 1 लीटर पानी, 4 चम्मच इस दवाई के, बॉइल इट, मेक इट हाफ, स्ट्रेन दिस लिक्विड, छानना है इस लिक्विड को, या फिर बिना छाने इस जल को दिन भर सिप बाय सिप इसका सेवन करना है। इस दवाई में वो क्षमता है कि शरीर के सूक्ष्म स्रोतस तक जाकर ये दोष को नॉर्मल स्टेट में ला सके। ये पित्त का शमन करता है, ये कफ को कम करता है, ये ज्वरग्न कहा है, यानी बॉडी के टेम्परेचर को बैक टू नॉर्मल लेके आता है। इसे दीपनीय कहा है, यानी हमारी भूख को बढ़ा रहा है, डाइजेस्टिव फायर को बढ़ा रहा है। ये पाचन के लिए मदद कर रहे हैं, यानी प्रॉपर डाइजेशन के लिए काफी हेल्पफुल है। इसे बल्य भी कहा है, यानी ये शरीर को ताकत, स्ट्रेंथ देने का काम करता है। बेहतरीन है इसके फायदे, डे 1 से इसके रिजल्ट्स हम देखते हैं। इसके साथ साथ कफ, कोल्ड, वीकनेस के लिए सीतोपलादी चूर्ण, तालिसादी चूर्ण के क्या बेनिफिट्स है हमें पता है। एकल द्रव्य यानी सिंगल हर्ब्स जैसे यष्टि मधु, उशीर, गिलोय यानी गुडुचि जैसे द्रव्यों का क्या फायदा है, इन कुछ महीनों में हमने एक्सपीरियंस किया है। ये सारे द्रव्य अगर हम राइट टाइम पर इसका सेवन शुरू करते हैं तो आगे सिम्टम्स हमें नहीं दिखाई देते। ये ऐसे कॉम्बिनेशन से ऐसे द्रव्य है जो हमारे रेस्पिरेटरी फंक्शन को एनहेंस कर रहा है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को मेंटेन रख रहा है और हमारे इम्यून सिस्टम को एनहेंस कर रहा है। गट हेल्थ, रेस्पिरेटरी फंक्शन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको ये याद रखना है कि घर पे रेगुलर एक्सरसाइज करना, योगा करना, सूर्य नमस्कार, प्राणायाम और ब्रीदिंग एक्सरसाइज, दीज आर इक्वली इंपॉर्टेंट।
वंस अगेन I'd like to tell you कि ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, सोचना नहीं है, एक्शन लेना है ताकि ये प्रॉब्लम कुछ ही दिनों में पूरी तरह से निकल जाए. स्टे पॉजिटिव, follow Ayurved. This was all for now. Until next time, from Jovis and the team, look impressive, be progressive.